ईद मिलाद निमित्त रुग्ण व निराधारांना फळे वाटप प्रेषित महम्मद शांतीदूत यांचा जन्म इस्लामिक तारखेचा बारा रबीउल अव्वल रोजी झाला आणि हा सोहळा जगभरात मोठ्या थाटामाटात साजरा केला जातो गरीब आणि गरजू लोकांना मदत करून पैगंबरांचा संदेश पसरवला जातो मरकजी सिरतून नबी कमिटी हिंगणघाट यांच्या सौजन्याने इथं हि पैगंबर मोहम्मद साहेब यांच्या जयंतीनिमित्त विविध कार्यक्रमांचं आयोजन करण्यात आले होते त्यामध्ये दरवर्षीप्रमाणे यावर्षी उपजिल्हा रुग्णालयातील रुग्णांना तसेच निराधार वृद्धाश्रम व अनाथाश्रमांना फळांचे वाटप करण्यात आले या कार्यक्रमाला मरकजी सिरतून नबी कमिटीचे सर्व पदाधिकारी व मुस्लिम युवक उपस्थित होते आज मरकजी सीरतुलनबी कमेटी की जानब से उप जिला रुग्नलय में फल वितरण का कार्यक्रम आयोजित किया गया है ये जो फल वितरण का कार्यक्रम है ये पिछले कई वर्षों से मरकजी सीरतुलनबी कमेटी हज़रत पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्मोत्सव ईद मिलादनबी के मौके पर करता आ रहा है और यह सिलसिला मुसलसल कई सालों से हिंगन शहर में चल रहा है यहाँ के जो अनाथ आश्रम है निराधार आश्रम है मुखबदिर विद्यालय है और कॉटेज हॉस्पिटल में जो मरीज़ यहाँ जो एडमिट है इन लोगों को मरकजी सरतुलनबी कमेटी की ओर से फल वितरण यहाँ पर किया जाता है और उनका हालचाल जाना जाता है क्योंकि हज़रत मोहम्मद पैगम्बर सल्ला वसलम का मैसेज जो है वो पूरी दुनिया के लिए है वो शांति दूत बनाकर इस दुनिया के लिए भेजे गए हैं और सारी दुनिया पर उनका एक खास रहम है उन्होंने हमेशा से शांति का मार्ग अपना शांति का संदेश दिया है और बेटी बचाओ जल बचाओ और बहुत से ऐसे जो संदेश है उनके आम करने के मकसद से मरकज सरतुलनबी कमेटी हर साल ईद मिलादुलनबी के मौके पर बारह रोज़ा कार्यक्रम आयोजित करता है और उसी की आज शुरुआत मरकज़ी सरतुलनबी कमेटी ने कॉटेज हॉस्पिटल में आपके फल वितरण के ज़रिए की है और हम इस ईद मिलादलनबी के मुबारक मौके पर सभी शहरवासीियों को पूरी दुनिया वासियों को एक मैसेज देते हैं हज़रत मोहम्मद पगम्बर सल्ला वम ने जो शांति का संदेश सारी दुनिया को दिया उसी संदेश को हम आम करें और लोगों में एकता भाईचारा अमन शांति बनी रहे महाराष्ट्रातील महत्वाच्या व ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी आजच आमच्या सूर्या मराठी न्यूज चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा